अस्सलामुअलैकुम व्यूअर्स, वेलकम है आप सबका मेरे कुकिंग चैनल टेस्ट इनफाइनाइट में। आज हम एक हेल्दी रेसिपी टर्मरिक मिल्क, जो हल्दी वाला दूध होता है जिसे गोल्डन मिल्क भी कहा जाता है, आज वो बनाने वाले हैं। ये एक एंशिएंट आयुर्वेदिक रेमेडी है जिससे रात को नींद अच्छी आती है। इसके रेगुलर इस्तेमाल से हमारा एब्डोमिनल फैट जो है वो ब्रेक होता है और हमारा वेट रिड्यूस होता है। यहाँ पर दूध और हल्दी दोनों एंटीऑक्सीडेंट्स हैं, तो दूध और हल्दी मिलकर हमारे बोन हेल्थ जो है वो इम्प्रूव करते हैं। ये सर्दी और खांसी और सोर थ्रोट के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। इसके रेगुलर इस्तेमाल से इम्यूनिटी बूस्ट होती है। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो अब हम चलते हैं प्रोसेस की तरफ। तो इसके लिए यहाँ पर मैंने लिया है 1 ग्लास गाय का दूध। अगर आप वेगन हैं तो आप इसके बदले में ले सकते हैं आलमंड मिल्क, कोकोनट मिल्क, ओट मिल्क या सोया मिल्क। देखिए यहाँ पर ये दूध बॉयल हो रहा है। अब हम इसमें ऐड करेंगे टर्मरिक पाउडर ½ टी स्पून। इसको इस तरह से डालकर फिर इसे मिक्स कर दें इस तरह से। फिर हम इसमें डालेंगे ये ब्लैक पेपर पाउडर 1/4 टीस्पून। टर्मरिक पाउडर में एक एक्टिव इंग्रेडिएंट होता है करक्यूमिन, जिसे पेपर पाउडर की मदद से हमारी बॉडी इजीली एब्जॉर्ब कर पाती है। तो इसीलिए आप ब्लैक पेपर पाउडर को स्किप ना करें। अब हम डालते हैं घी या फिर कोकोनट ऑयल भी ऐड कर सकते हैं ½ टी स्पून। इसको भी इस तरह से दूध में मिक्स कर दें और इसको एक उबाल आने तक पकाएं। ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है, बस एक उबाल आ जाए काफ़ी है। देखिए ये हमारा हल्दी वाला दूध पक रहा है। देखिए उबाल आ गया। अब हम गैस को ऑफ कर देते हैं। अब हम इसे फ्रॉथी बनाने के लिए क्या करेंगे, इसे इस तरह से एक ग्लास में एक थोड़ी डिस्टेंस से ट्रांसफ़र करेंगे। इस तरह से एक कंटेनर से और एक कंटेनर में 3 से 4 बार दूध को इस तरह से थोड़े डिस्टेंस से ट्रांसफ़र करने से दूध फ्रॉथी बन जाएगा। इससे क्या होगा कि इसका टेम्परेचर डाउन होगा, इंग्रेडिएंट्स अच्छी तरह से मिक्स हो जाएंगे और आप इमीडिएटली इसे कंज्यूम कर पाएंगे। देखिए इस तरह से 3 से 4 बार हम दूध को शिफ्ट करेंगे और ये फ्रॉथी बन जाएगा। अब हम इसे एक सर्विंग ग्लास में शिफ्ट कर लेंगे। देखिए यह हमारा हल्दी वाला दूध तैयार है। आप इसे रेगुलरली कंज्यूम करें, इससे आपकी इम्यूनिटी बूस्ट होगी। मॉनसून और विंटर की सीज़न में आपकी बॉडी को गर्मी मिलेगी। घी को ऐड करने से आपके जॉइंट्स को ल्यूब्रिकेंट मिलेगा। अगर आप स्वीटनर ऐड करना चाहते हैं तो आप हनी या पाम शुगर ऐड कर सकते हैं, लेकिन ख्याल रखेंगे हनी को आप ज़्यादा गर्म दूध में ना ऐड करें। हनी को हमेशा वार्म फूड में ऐड करना चाहिए। इसको रेगुलरली कंज्यूम करने से आपका स्किन ग्लो करेगा, आपके एक्ने दूर होगी। अगर आप इसमें फ्लेवर ऐड करना चाहते हो आप इसमें क्रश्ड कार्डमम ऐड कर सकते हैं। इससे आपकी ब्लॉटिंग और गैस भी दूर होगी। अगर आपको मेरी रेसिपी और इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। थैंक यू।